हेलो दोस्तों आज बात करने जा रहे हैं तोते के सामान्य ज्ञान के बारे में। अगर दोस्तों आप भी तोते के बारे में जानकारी प्राप्त करना चाहते हो तो बने रहिए वीडियो के साथ। तो सबसे पहले बात करते हैं तोता पक्षियों के सीटेसी गण के सीटेसीडी कुल का पक्षी है। मतलब कौन से कुल का पक्षी है? सीटेसीडी कुल का पक्षी है तोता दोस्तों। नेक्स्ट है तोता गर्म देशों में पाया जाता है। नेक्स्ट है तोता झुंड में रहने वाला पक्षी है। नेक्स्ट है तोता एक बोलने वाला पक्षी है। यह मनुष्य की आवाज़ बोल सकता है, यानी बोलता है दोस्तों तोता, यानी मनुष्य की आवाज़ की भी कॉपी कर सकता है। नेक्स्ट है तोता एकमात्र ऐसा पक्षी है जो अपने पंजे से अपने मुंह में खाना पहुंचा सकता है, यानी कि दुनिया का एकमात्र ऐसा पक्षी है तोता जो कि अपने जो पैर का जो पंजा होता है उससे अपने मुंह में खाना पहुंचा सकता है। तो अगर दोस्तों तोते से संबंधित सामान्य ज्ञान का ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों।